अच्छा नाजरीन, ये मड वोल्केनो नंबर 5 जो है मेरी लिस्ट में, वो यहाँ पे नज़र आ रहा होगा आपको। और हम लोग इस वक्त इसके जबल मेहंदी के ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और काफ़ी हाइट पर आ चुके हैं। थोड़ा सा डिस्टेंस रह गया, उसको भी हम लोग अभी ट्राई कर रहे हैं कि जल्दी से कवर अप कर लें आधे घंटे के अंदर और इंशाल्लाह थोड़ी देर में हम लोग इसके टॉप पर होंगे।